मिस अंजलि जी, आप प्लीज समय निकालिए। अंजलि जी, पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। अंजलि जी, आप जल्दी समय निकालिए, आपका कॉल मिस हो जाएगा। अंजलि जी, जहाँ पे हो अंजलि जी, आप जल्दी समय निकालिए और बात कर लीजिए। अंजलि जी, आपका भाभी बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं। अंजलि जी, आप भाभी का कॉल रिसीव कर लीजिए, ना तो कॉल मिस हो जाएगा। अंजलि जी, भाभी बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं, आप जल्दी समय निकालिए और भाभी से बात कर लीजिए। क्यों नहीं